ओहो ये क्या, मेरे ट्रक को क्या हो गया? इसके तो सारे टायर ऊपर हो गए। चलो किसी से हेल्प लेते हैं। ओह वाव, ये क्या, कितना प्यारा ट्रैक्टर है। चलो ट्रैक्टर सीधा कर दो मेरे ट्रक को। वाव, बहुत बढ़िया। और सीधा करो। वाव, वेरी नाइस। वाव, कितना प्यारा ट्रैक्टर है। जाओ ट्रैक्टर, तुम लोग यहाँ से चले जाओ। ये देखो कितनी प्यारी ट्रक है, बहुत अच्छी लग रही है। वाव, बहुत बढ़िया। ओहो बेबी, थैंक यू बेबी फोन करने के लिए। तुम्हारा फोन बहुत प्यारा है। जाओ बेबी तुम यहाँ बैठो, एक किनारे बैठो। वाव, बहुत बढ़िया। और ये तुम्हारा मोबाइल फोन। थैंक यू बेबी। ओह नो, ये क्या? ओह नो, एलिफेंट को क्या हो गया? ओह नो क्रेन, तुम मेरे एलिफेंट के साथ क्या कर रहे हो? ओहो ये क्या, जल परी, दो छोटी छोटी जल परी। ओहो ये तो बड़ी वाली जल परी है। नो जल परी, मेरे एलिफेंट को नीचे कर दो। कितनी प्यारी एलिफेंट है, नीचे करो मेरे एलिफेंट को। वाव, बहुत बढ़िया। और नीचे कर दो मेरे एलिफेंट को। वाव, बहुत बढ़िया। थैंक यू जलपरी नीचे करने के लिए। ये देखो कितनी प्यारी एलिफेंट है। चलो एलिफेंट तुमको बाहर निकालेंगे। वाह, बहुत बढ़िया। जाओ एलिफेंट तुम यहाँ से चले जाओ। ओहो ये क्या, छोटे वाले एलिफेंट आए हुए हैं। जाओ। वाह, जाते रहो। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो कितने प्यारे लग रहे हो, लेकर जाते हो। वाह, ओहो ये क्या, छोटी वाली जलपरी और ये वाली बड़ी जलपरी। वाह, कितनी प्यारी लग रही है बड़ी वाली जलपरी। थैंक यू क्रेन नीचे करने के लिए, आपका शुक्रिया। ओहो ये क्या, ओह नो ये क्या हो गया? ओह नो, ये किसकी गर्दन है? ओहो ये क्या, तुम ऊपर क्या कर रहे हो? नीचे उतरो, तुम नीचे उतरो और इसके गर्दन को यहाँ सेटअप करते हैं। वाह, ये क्या, कितना प्यारा लग रहा है। ओहो ये दोनों तो सेम लग रहे हैं, इस वाले बॉक्स में और ये वाला। चलो तुमको इस वाले बॉक्स के ऊपर रखेंगे। वाह, तुम दोनों कितने प्यारे लग रहे हो। ओहो ये क्या, यहाँ तो जेसीबी का बकेट है। चलो यहाँ खुदाई करके देखते हैं। खुदाई, ओह नो ये क्या, बाइक, बुलेट बाइक यहाँ क्या कर रही थी मिट्टी में? चलो इसको अपने बेबी के पास में रखेंगे। ये देखो मेरा प्यारा बेबी के पास तो बुलेट बाइक है और एक मोबाइल फोन और बुलेट बाइक। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो ट्रेन, वाह इंडियन ट्रेन। जाओ चले जाओ ट्रेन, तुम जाओ। वाह, बहुत बढ़िया, जाते रहो। ओह नो ये क्या, ओह नो रुको ट्रेन, ये क्या, ये तो क्रोकोडाइल है। कितना खतरनाक क्रोकोडाइल लग रहा है। चलो किसी से हेल्प लेकर आते हैं। ओहो वाह, जेसीबी, बड़ी वाली जेसीबी। चलो जेसीबी तुमको पिटाई करना है इस गंदे क्रोकोडाइल की। चलो। वाह, इसकी पिटाई करो और पिटाई करो, जैसे पिटाई करो। वाह, बहुत बढ़िया। और पिटाई करो इसको। वाह, वेरी नाइस। और मारो इसको। वाह, थैंक यू जेसीबी पिटाई करने के लिए। तुम कितनी प्यारी जेसीबी हो। ओहो चलो इसको बाहर निकालते हैं। बाहर निकलो। वाह, कितना गंदा क्रोकोडाइल है। ओहो वाह, ट्रक, वाह कितनी प्यारी ट्रक है। जाओ ट्रक तुम लेकर चले जाओ। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, ओह नो ये क्या, ओह नो ये तो ढोलक पीटने वाली बिल्ली है। तुमको क्या हो गया है? तुम सीधे हो जाओ और तुम यहाँ ढोलक पीटो। ओहो ये क्या, ये तो लंबे कानों वाला जानवर है। तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? ओहो ये क्या, एक और व्हाइट कलर का। तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? ओहो डोरेमोन, तुम तो ढोलक पीट रहे हो और ये एक और ढोलक पीटने वाली बिल्ली। जाओ तुम दोनों यहाँ से चले जाओ, नहीं तुम दोनों चोट खा जाओगे। जाओ। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो ये क्या, व्हाइट कलर का। जाओ तुम भी यहाँ से जाओ। जाते रहो। वाह, वेरी नाइस। ओहो डोरेमोन, कितने प्यारे लग रहे हो, ढोलक पीटने वाले डोरेमोन। ओहो ये क्या, डांसिंग वाला मेढक। ओह नो ये क्या, कितना खतरनाक भूत लग रहा है। ओह नो ये देखो, इसके दांत कितने खतरनाक है। ओह नो ये देखो, ये मेरे ट्रक को हाईजैक कर लिया है। ओहो ये क्या, बेबी। ओहो बेबी के पास मोबाइल फोन है। चलो किसी से हेल्प लेकर आते हैं। चलो अपने हेलीकॉप्टर को फोन करेंगे। आ जाओ हेलीकॉप्टर, आ जाओ। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो ये देखो मेरा प्यारा हेलीकॉप्टर। वाह, जाओ तुम इसको लेकर चले जाओ हेलीकॉप्टर। जाओ। वाह, बहुत प्यारा हेलीकॉप्टर है, लेकर चला गया। ओह नो ये देखो, अरे स्नेक कहाँ से आ गया? ओह ये देखो, ड्रैगन ने मेरा बेबी को मार रहा है। ओह नो, अरे दो स्नेक, अरे सबको मारना पड़ेगा, बेबी को बचाना पड़ेगा। अरे ओह ये क्या, अरे ये तो हैंड निकल गया कहाँ से? तो चलो सांप को पहले मारते हैं, इसको मारो।
अब इसको भी मारना पड़ेगा, मारो और इसको भी मारो। इसको हम एक काम करते हैं, यहाँ पर मिट्टी में ऐसे कर देते हैं और मेरा बेबी को मैं बचा लेता हूँ। आ जाओ बेबी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, यहाँ पर रुक जाओ। अरे स्नेक भी साथ में आ रहा है। स्नेक को, इन सब को हमें, इसको भी यहाँ पर रख के और मिट्टी से मैं इसको पूरा भर दे। देखो अब मेरा बेबी सबके ऊपर रहेगा। थैंक्स, बहुत बढ़िया बेबी। ओ इधर देखो, ये तो ऑरेंज वाला ट्रैक्टर है, ये तो येलो वाला ट्रैक्टर है और ये ब्लू वाला ट्रैक्टर है और ये रेड कलर की ट्रैक्टर है। और इन सब के सामने ये देखो कौन कौन खड़ा है। मैं आपको सबसे पहले यहाँ पर देखो, ओ ये देखो, ये तो पिंक कलर में फ्रॉग है। इसको हम यहाँ पर रखेंगे ऑरेंज कलर के ऊपर और यहाँ पर देखेंगे इसके नीचे क्या था। अरे अरे वाओ गाइस, ये देखो और एक ट्रैक्टर है क्या? चलो इसको निकालते हैं। नो, ये तो ट्रैक्टर नहीं है। अरे वाओ, ये तो बांस है। वाओ कितना प्यारा सा बांस है। इसको हम यहाँ पर रखेंगे और इसको बांस के ऊपर रखेंगे। वाओ ये देखो कितना बढ़िया लग रहा है। अब इसको फिर से मैं भर लिया और इधर देखो, ये तो येलो कलर में एलिफेंट एलिफेंट, इसको हम यहाँ पर रखेंगे। एंड इसके नीचे क्या है देखते हैं। अरे ओ वाओ, यहाँ पर भी कुछ है गाइस, ये देखो। अरे बाबा रे, ये तो टैक्सी है। कितना प्यारा सा टैक्सी। इसको यहाँ पर रखेंगे और इसको फिर से भर देंगे। यहाँ पर टैक्सी रखने के बाद एलिफेंट को टैक्सी के ऊपर रखेंगे। अरे वाव, इसको भी साथ ले लेते हैं। ये देखो कितना प्यारा सा लग रहा है। अब यहाँ पर देखो, ये तो मछली है। इसको भी यहाँ पर रखते हैं और यहाँ पर देखते हैं क्या है। अरे वाव, ये देखो यहाँ से तो एरोप्लेन निकल गया, फानने वाला एरोप्लेन। कितना प्यारा लग रहा है। इसको यहाँ पर रखते हैं और इसको उठा के एरोप्लेन के ऊपर रख लेते हैं। अरे रुक जाओ, वाव ये देखो क्या मस्त है ना। अब इसको फिर से ऐसे भर लेते हैं और इसको उठा के रेड में रखते हैं और यहाँ पर देखते हैं। अरे वाव, ये तो ट्रक निकल गया। अरे वाव, इसको भी यहाँ पर रखते हैं और इसको उठा के यहाँ पर रख लेते हैं और इसको भी यहाँ पर रख लेते हैं। ये देखो बहुत बढ़िया।